है तो वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए, और वीडियो ख़राब लगे तो डिसलाइक कीजिए और कमेंट करके बताइए वीडियो में क्या प्रॉब्लम है, और जितना हो सके अपने दोस्तों के पास शेयर कीजिए फ्रेंड्स। ओके, थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय बाय।